अयो कल की छुट्टी के बाद आज मैं दुकान आ गया था और आते ही मेरे पास टेक्नो का ये वाला मोबाइल आया। इसमें प्रॉब्लम क्या था, डिस्प्ले डालना था, बट ये क्या था, ऑटोमेटिक रीस्टार्ट होता, थोड़ा सा चलता फिर वापस रीस्टार्ट होता। तो इसमें पावर आईसी का प्रॉब्लम था, तो मैं उसको खोल के वापस रिसोल्व करके लगा दिया। फिर उसके बाद इसमें चार्जिंग पिन का भी प्रॉब्लम निकल गया। फिर मैं ये चार्जिंग पिन को भी चेंज किया और चेक किया तो चार्ज होता। फिर मैं इसको पूरा पैक करके चार्जिंग के लिए छोड़ दिया, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो उसके बाद चिपका था। फिर मेरे पास जियो का ये वाला मोबाइल आता है। इसमें क्या था, चार्जिंग पिन का प्रॉब्लम और